Myself Sana Tahir, and my topic of presentation is the points I will discuss: introduction, production, varieties, importance, biological characters, harvesting, storage, post-harvest, insect, pest, and diseases, and improvement. First of all, scientific name of grape is Vitis vinifera, and it belongs to family Vitis. Grape is old. Sana, one minute. Hello. एक मिनट यार, बाकी सारे माइक ऑफ कर लें। मैंने कर दिए सबके माइक ऑफ, सिर्फ सना का ऑन है। ओके सर। ग्रेप इज ओल्ड फ्रेंच वर्ड मीनिंग बंच और क्लस्टर एंड इट इज नेटिव टू नॉर्थ अमेरिका। ग्रेप इज बोटैनिकली अ बेरी एंड ऑफ वुडी डिसीडियस वाइन्स। डिसीडियस मीनिंग दैट इट शेड देयर लीव्स इन द विंटर सीजन। Grapes grow in cluster of 15 to 300 and can be of crimson, black, dark, or green or orange in twinkle. Worldwide production of grapes in 2017, as recorded by Food and Agriculture Organization Corporate Statistical Database, was 74,027,006,583 metric tons. Which is down to down from 74,099,2047 tons in 2016. China is the largest producer, and which accounts 16.8% of the global production. Italy came the second with 10.9%, and United States came at 9.6%. Pakistan number of production is 57. And it produces 57.9 tons according to Food and Agriculture Organization. But according to Pakistan Agriculture Research Council, the production of grapes is 75,000 tons per year. The total cultivated area by grapes is 37,000 per acre. And Balochistan grows most of the grapes. Rest of the grapes are grown in KP and some parts of Punjab. The main geographical regions of where the grapes are grown in Pakistan are Quetta, Pashtun, Kot Abdullah, Lorelei, Kalat, Mastang, Kharan, Panjor, Sawat, Charsada, Nowshehra, Chakwal, Aptabad, Chitral, Bhawalpur. The varieties that are grown in Pakistan and in Balochistan, the other provinces have. There are seedless and seeded varieties. Among seedless are the Flame, Early, King's Ruby, NARC Black, and Cardinal. The importance of the grape is that it is used as a fruit, and in dried form it is used as raisin. In many sweet dishes, we use raisins, and it is also used for the juice production, and basically it is used for the wine production worldwide. And Italy is the largest producer of wine. And grapes are also used to make jams and jelly. And grapes are rich in vitamin A, C, and K. And also it has micronutrients, boron, manganese, and copper. It has antioxidant properties, and it reduces the aging process. And it also controls blood pressure, cholesterol, and maintains the sugar level in body. Its biological characters. Grapes growth habit is vine, and coming towards its leaves that grows is leaves are medium to small and long. They have serrated edges, and its flowers are have not conspicuous petals, means they are not showy. Instead, the petals are fused into green structure, which is termed as cliptra, and cliptra is commonly known as the cap. This cap encloses the reproductive organs of the flower, and this plant, this grape plant also has tendrils. Tendrils are soft stem or leaf structures which give support to the plant, and fruit. Fruit is juicy and pulpy, often oval or globular. Stem iski jo hai wo bahut important hai, iske andar terms jo hai wo use hongi. सबसे पहले इसकी जो मेन जहाँ से ये ग्रो कर रहा है उसको हम ट्रंक बोलेंगे. जो ट्रंक है उससे दो आर्म्स निकलती हैं, उन आर्म्स को कॉर्डोन्स भी कहा जाता है, CORDON.
वो हम लेटर डिस्कस करेंगे. उसके अलावा कॉर्डोन्स के बाद इसके ऊपर जो फर्स्ट ईयर ग्रोथ आती है शूट्स की, उनको हम शूट्स ही बोलेंगे. लेकिन जब विंटर में जब इसकी फर्स्ट प्रूनिंग की जाएगी तो जब वो शूट्स होंगी उनको हम केन बोलेंगे. और जो केन्स हैं उनको जिधर से कट किया जाता है उस एरिया को स्पर कहा जाता है. उस स्पर एरिया से अगले सीजन में ग्रोथ होगी और उस स्पर को हम फ्रूटिंग स्पर का नाम देंगे. इट्स प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी. इसका क्लाइमेट है ये टेम्परेट रीजन में ग्रो करता है और 15-48 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इसकी रिक्वायरमेंट है. सॉइल इसके लिए सैंडी और सैंडी लॉम सॉइल और रॉकी सॉइल में भी ये ग्रो कर जाता है. और गुड ड्रेनेज होनी चाहिए इसके लिए. जो है वो क्ले सॉइल भी यूज की जा सकती है लेकिन उनमें ड्रेनेज अच्छा नहीं होता, इस वजह से वो लेस रिकमेंडेड है. और इसकी पीएच सॉइल की 6.7-7.5 हो. इरिगेशन. इरिगेशन सबसे पहले प्लांटिंग के बाद फर्स्ट इरिगेशन की जाती है. उसके बाद 10 डेज के बाद इसकी पहली इरिगेशन दूसरी इरिगेशन की जाएगी. दूसरी इरिगेशन के बाद समर के अंदर 20-25 डेज इंटरवल क्या? हेलो सना, आवाज नहीं आ रही. तो लगता है उसका नेट डिस्कनेक्ट हो गया. सर उसका नेट डिस्कनेक्ट हो गया. चलिए हो जाएगा अभी कनेक्ट. अभी 19 लोग हैं. कौन कौन नहीं आया आज? ओवर इरिगेशन करेंगे तो इसकी जो है वो रूट ड्रॉट हो सकती है. और उसके अलावा जो है इसके जो रूट की जो ग्रोथ है वो भी नहीं प्रॉपर हो पाएगी. उसके अलावा अगर हमने इनसफिशिएंट इरिगेशन करेंगे तो ड्रॉट स्ट्रेस होगा और ड्रॉट स्ट्रेस की वजह से इसकी फ्रूट क्वालिटी पे इफेक्ट पड़ेगा. फर्टिलाइजेशन. फर्टिलाइजेशन इसकी जो है वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन अगर ज़्यादा देर तक इसकी फर्टिलाइजेशन नहीं करेंगे तो इसकी ग्रोथ और इसकी यील्ड में इफेक्ट आएगा. इसके अलावा नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम फर्टिलाइजर इसको अप्लाई की जाती है विंटर में या फिर अर्ली स्प्रिंग में ताकि इसकी ग्रोथ मेंटेन हो. और अकॉर्डिंग टू PARC अगर हम 100 ग्राम SOP पर प्लांट ऐड करते हैं तो वो उससे फ्रूट की फॉर्मेशन जो है वो स्टार्ट हो जाती है. अब ये इसका लाइफ साइकिल है वाइन का. अगर हम विंटर प्रूनिंग से स्टार्ट करें तो नवंबर और फरवरी के दरमियान इसकी जो प्रूनिंग की जाती है, केन्स इसकी जो स्टिक्स हैं वो कलेक्ट की जाती हैं और उनको जो है वो बंडल्स बना के उसको फर्टाइल सोइल में प्लेस कर दिया जाता है. उसके बाद मार्च में इसकी बर्ड ब्रेक होती है यानी इसकी न्यू ग्रोथ शुरू हो जाती है. उसके बाद अप्रैल मई के अंदर इसकी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है और मई जून के अंदर इसका फ्रूट सेट आ जाता है. उसके बाद इसकी इंटरकल्चर प्रैक्टिसेस के थ्रू इसकी मेंटेनेंस की जाती है और फिर क्रॉप की थिनिंग की जाती है यानी उसके अंदर से जो भी अगर डैमेज फ्रूट है वो रिमूव कर दिया जाएगा, लीव्स वगैरह वो रिमूव कर दिए जाएंगे. फिर इसके अंदर एक इम्पॉर्टेंट स्टेज होती है जिसको हम वराइजन स्टेज कहते हैं. इसके अंदर जो है फ्रूट के जो कलर है उसके अंदर चेंजिंग आती है यानी ये राइपनेस की स्टेज है. ठीक है, इसके अंदर राइपनिंग होगी फ्रूट की और इसके अंदर जो है वो एसिड जो है वो शुगर में कन्वर्ट हो जाएगा और उसके जो एसिडिटी है वो शुगर में कन्वर्ट हो जाएगी. उसके बाद इसकी अगस्त से लेकर अक्टूबर तक हार्वेस्टिंग की जाती है और फिर इसकी जो है दोबारा से प्रूनिंग कर दी जाती है.
ये इसके एक फ्लो चार्ट है जिसके अंदर इसके स्टेप्स बताए गए हैं कि क्या क्या सब करेंगे अगर हमने ऑर्चर्ड इस्टेब्लिश करना है. तो इसमें सबसे पहले लैंड प्रिपरेशन की जाएगी, लैंड लेवलिंग की जाएगी, प्लॉइंग, हैरोइंग, फिर उसके बाद फर्टिलाइजेशन कर दी जाती है और ये सोइंग से सिलेक्शन की जाएगी. उसके बाद इसकी जो है इसके अंदर स्ट्रक्चर्स लगाए जाएंगे क्योंकि ये वाइन है, इसको सपोर्ट की ज़रूरत होती है, तो इसके लिए हम पिलर्स या बैम्बो स्टिक वगैरह यूज़ करते हैं. उसके बाद इसके प्लांट प्रोटेक्शन मेजर्स लिए जाते हैं, वाटरिंग, एप्लीकेशन ऑफ फर्टिलाइजर्स वगैरह, और फिर इसकी जब ये फ्रूट राइप कर जाता है इसकी हार्वेस्टिंग, ग्रेडिंग और पैकेजिंग की जाती है. लैंड प्रिपरेशन, लैंड प्रिपरेशन में सबसे पहले इसे इसके लिए एक ग्राउंड में होल्ड किया जाता है जिसकी के डेप्थ 1.5 फीट टू 2 फीट रखी जाती है और विड्थ इसकी 1.5 फीट होती है. होल्ड करने के बाद इसे 4 से 6 दिन के लिए सनलाइट के सनलाइट इसके ऊपर पड़ती है इसलिए छोड़ दिया जाता है. उसके बाद इसके अंदर जो वो स्प्राउटेड केन्स है उनको ट्रांसप्लांट किया जाएगा और उसके साथ इसके अंदर फार्म यार्ड मैन्योर, सैंड, होल सॉइल डाली जाएगी. और इसके ये जो रो टू रो डिस्टेंस है वो 9 फीट और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस 8 फीट रखा जाता है और नंबर ऑफ प्लांट पर एकर 260 to 435 रिकमेंडेड है. प्रोपगेशन इसकी सीड से भी हो सकती है, कटिंग, लेयरिंग और ग्राफ्टिंग से भी की जाती है, लेकिन पाकिस्तान में मोस्टली कटिंग्स यूज की जाती है. और कटिंग से क्या किया जाता है कि 9 इंच की कटिंग इन द डॉर्मेंट सीजन, मतलब डॉर्मेंट सीजन के अंदर इसकी 9 इंच की कटिंग ली जाती है जिसके अंदर 3 से 4 नोड्स हों और इन कटिंग्स को लेकर इनके बंडल बनाए जाते हैं. हर बंडल में 50 to 70 कटिंग्स होती हैं और इनको एक फर्टाइल सॉइल्स में 2 से 3 वीक्स के लिए रखा जाता है. और फिर जब ये स्प्राउट कर जाती हैं तो इनको पॉलीथीन बैग्स में प्लेस किया जाता है, यानी इनकी नर्सरी तैयार की जाती है. फिर इनको ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है और फिर इनकी वेजिटेटिव ग्रोथ होती रहती है और उसके बाद इनकी जो फ्लावरिंग है फिर वो अप्रैल से मई में स्टार्ट होती है और जून तक इसका जो है वो उसके ऊपर फ्रूट आने लग जाता है. सिर्फ फिर फ्रूट की सेल डिवीजन और सेल एलोंगेशन होने लग जाती है अंटिल के इसकी जो है वो राइपनिंग स्टेज आ जाती है. फिर इसकी जो राइपनिंग स्टेज है उसमें एक प्रोसेस होता है जिसको हम वेराइजन का कहते हैं, ये पहले भी डिस्कस हुआ था. इसमें क्या है कि राइपनिंग स्टार्ट होती है और ये कलर जो है उसकी बेरी का चेंज होने लग जाता है. लाइक वो ग्रीन होता है तो फिर अकॉर्डिंग टू द वैरायटी वो चेंज होता है. लाइक अगर वो ब्लैक होगा, पर्पल होगा या फिर वो और दूसरे कलर्स, रेड वगैरह होगा या ग्रीन होगा. उसके अलावा इसमें जो है एसिडिटी जो है वो कम होती है और शुगर लेवल हाई होने लग जाता है. क्लोरोफिल अगर ब्रेकडाउन होगा तो इसका वाइट, यानी वाइट कल्टीवर्स जो है वो बेसिकली ग्रीन ग्रेप्स को ही कहा जाता है. उसके अलावा रेड जो होंगे वो एंथोसायनिंस और जेंथोफिल्स की वजह से जो है वो प्रोड्यूस होते हैं. प्रूनिंग एंड ट्रेनिंग, ग्रेप्स की जो मैनेजमेंट है या फील्ड के अंदर उसमें प्रूनिंग और ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे जो है उसकी एक तो प्रॉपर शेप आती है और उसके अलावा इसकी एक पूरा साइज जो है वो मेंटेन रखना होता है ताकि इसकी जो है वो हेल्थ और इसकी यील्ड मिलती रहे. तो प्रूनिंग इसकी की जाती है विंटर में और ट्रेनिंग प्रूनिंग की जाती है और ट्रेनिंग की जाती है. ट्रेनिंग का मतलब है कि इसको किस इसकी ग्रोथ कहाँ किस हैबिट में होगी. इसके अंदर 3 सिस्टम इधर डिस्कस किए गए हैं जो कि कॉमन है पाकिस्तान में. इसके अलावा और भी सिस्टम है जो कि यूज़ किए जाते हैं. हेड सिस्टम जो है वो जनरली पाकिस्तान में यूज होता है. हेड सिस्टम में क्या है कि मेन स्टेम को ही ग्रो किया जाता है अपवर्ड, ठीक है, उसके अंदर जो है वो इसकी जो आर्म्स हैं उनको अपवर्ड ही ग्रो करवाया जाता है, उनको लेटरल उनकी ग्रोथ नहीं होती. जबकि केन सिस्टम में क्या होता है कि जो मेन ट्रंक है उसकी आर्म्स को लेफ्ट और राइट पे ट्रेलिस या स्पायर्स के थ्रू जो है वो ट्रेन करवाया जाता है और उसके ऊपर जो केन्स है उनको रहने दिया जाता है. मतलब सारे केन्स को रिमूव नहीं किया जाता, 2-3 केन्स रह जाती हैं या 3-4 और बाकी जो है वो रिमूव कर दी जाती हैं. जबकि कॉर्डोन सिस्टम में क्या होता है, मेन ट्रंक रहता है उसके साथ जो आर्म्स हैं कॉर्डोन्स हैं वो भी रहती हैं लेकिन उसके ऊपर से जितनी कॉर्डोन जितनी केन्स होती हैं वो सब रिमूव कर दी जाती हैं और सिर्फ स्पर एरिया रह जाता है जिसमें से अगले साल जो है वो न्यू ग्रोथ होगी. ये हेड सिस्टम है, इसके अंदर ये मेन ट्रंक होगी
और इसके साथ जो है वो आर्म्स जो है वो ऊपर की तरफ ग्रो करती जाएंगी। केन प्रूनिंग में वही है कि सबसे पहले जो है वो मेन ट्रंक लेटरल ग्रोथ करेगी आर्म्स, और फिर उनको ऊपर जो केन्स हैं वो हम एक से दो रहने देंगे, वन और मोर केन्स, बाकी रिमूव कर दी जाएंगी और वहां से जो है न्यू ग्रोथ होगी। ये राइट साइड लेफ्ट साइड पे जो है वो कॉर्डॉन सिस्टम है, ठीक है, इसमें सारी केन्स रिमूव हो गई है, सिर्फ स्पर एरिया रह गया है। और जो राइट साइड है इसके ऊपर डिफरेंट जो पहले डिस्कस हुए हैं, जैसे हेड है और केन सिस्टम है, कॉर्डॉन सिस्टम है। उसके बाद इसकी हार्वेस्टिंग की जाती है। हार्वेस्टिंग इसकी कब की जाती है, 3 से 4 साल बाद जो है वो इसकी फ्रूटिंग जो है आने लग जाती है, अगर हमने नया प्लांट मतलब सीड से कहने ग्रो किया है। अगर हमने स्टिक से ग्रो किया या केन से, तो फिर इसकी जो है वो जल्दी आ जाएगी फ्रूटिंग, लेकिन यही है कि उसकी पहले प्रूनिंग कर दी जाए पहले साल में या दूसरे में, ताकि उसकी अच्छी से अच्छी ग्रोथ आए अगले सालों में। और हर जो प्लांट होगा उसके ऊपर ऑलमोस्ट 44-45 बंचेस होंगे। जब फ्रूट जो है वो फुली राइप हो जाएगा तो इसको बंचेस से हार्वेस्ट किया जाता है, लाइक इंडिविजुअल ग्रेप को नहीं किया जाता, पूरे बंच को हार्वेस्ट किया जाता है। ये एक नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट है लेकिन हाईली पेरिशेबल है क्योंकि इसके अंदर वाटर कंटेंट बहुत ज्यादा होता है। तो इसकी जो है वो किसी भी किस्म के डैमेज से इसे बचाना चाहिए जब हार्वेस्टिंग की जा रही हो। इसके अलावा इसका स्टोरेज, इसको शेड शुड बी कूल एंड वेल वेंटिलेटेड, डीप लेयर ऑफ ग्रेप्स और कंपैक्ट स्टैक्स सेवरल वीक्स एट 30-32 डिग्री फॉरेनहाइट। यानी इसको कोल्ड स्टोरेज में कुछ अर्से के लिए रखा जा सकता है, लेकिन अगर हम इसे निकालेंगे तो ये अपना जो है वो अरोमा को लॉस कर देगा। इसके अलावा इसके पोस्ट हार्वेस्ट में कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो कि बेसिकली आते हैं इम्प्रॉपर पैकेजिंग और ट्रांसपोर्टेशन की वजह से, और इसके जो मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उनकी वजह से। लार्ज शेयर्स ऑफ ग्रेप्स लॉसेस वर बॉर्न बाय कंज्यूमर। अब इसमें क्या है कि जो एरिया ये ग्रो किया जा रहा है, जैसे कि केपीके या बलूचिस्तान है, वो डिस्टेंट मतलब डिस्टेंट है एज कम्पेयर टू जहाँ पे इसकी कंजम्पशन हो रही है। तो जो कंजम्पशन एरिया तक आते आते इसके अंदर डैमेज मैक्सिमम हो जाता है, तो वो ज़्यादातर कंज्यूमर के मतलब कंज्यूमर को ही उससे सामना करना पड़ता है। और जो फार्मर्स हैं वो कहते हैं कि उनको उनकी प्रजाति और मार्केट डिस्टेंट है, और वो अपनी जो प्रोडक्ट है वो कॉन्ट्रेक्टर्स के थ्रू जो है वो ट्रांसफर करते हैं। इसके अलावा ग्रेप्स के इंसेक्ट पेस्ट या डिजीज़ जो है वो ये सॉल्विंग है। ग्रेप्स के लीफ ऊपर ये कॉमन इंसेक्ट पेस्ट है जो कि वाइन्स पे इंसेक्ट की इंसेक्ट और ये सबसे अटैक करती है। और इसकी फंगल डिजीज पाउडरी मिल्ड्यू, डाउनी मिल्ड्यू और ग्रे मोल्ड है। पाउडरी मिल्ड्यू इसकी फंगल डिजीज है जो कि इसके यंग शूट्स और लीव्स पे